लेकिन सर राजस्थान से 2 आपके यहाँ के मिसाइल जो मिसफायर किए गए, कहा गया है कि जी। इस तरह से। सर ये क्यों हो रहा है बार-बार? इससे पहले भी हमने देखा था कि एक पाकिस्तान की तरफ आ गया था और एक हंगामा था। फॉर्चुनेटली अगर आप अपनी मिलिट्री को भी स्टडी करें, वहां भी एक्सीडेंट्स होते होंगे, इंसिडेंट्स हो जाते कई बार। आपने कहा था कि ये कुछ होने जा रहा है और रुपीस जो है वो आगे की तरफ आएगी। 2030 तक our good export will be 1.5 ट्रिलियन, our सर्विस एक्सपोर्ट will be 500 बिलियन। तो $2 ट्रिलियन का एक्सपोर्ट हो जाएगा। अभी हम टॉप 5 में आ रहे हैं एक्सपोर्ट्स के मामले में, टॉप 5 में आ गए। मान लीजिए मैंने आज रशिया से सामान लिया, तो मैंने उसको रुपए में पेमेंट की। अब मेरे इंडियन रुपये से वो जाके अमेरिका में या स्पेन में या पुर्तगाल में या फ्रांस में जर्मनी में शॉपिंग तो कर नहीं सकता। रुपए से कहाँ शॉपिंग होगी इंडिया रुपये से? केवल इंडिया में। तो करीब जो हमारा एक्सपोर्ट है वो भी बढ़ेगा। इस साल के एंड तक, अभी मार्च में 2-4 दिन बचे हैं, विल बी एक्सपोर्टिंग $750 बिलियन ऑफ एक्सपोर्ट, गुड्स एंड सर्विसेज पुट टुगेदर, जो हाईएस्ट है अब तक का। और मेरा ये मानना है 2030 तक आवर गुड एक्सपोर्ट विल बी 1.5 ट्रिलियन, आवर सर्विस एक्सपोर्ट विल बी 500 बिलियन। तो $2 ट्रिलियन का एक्सपोर्ट हो जाएगा। अभी हम टॉप 5 में आ रहे हैं एक्सपोर्ट्स के मामले में, टॉप 5 में आ गए। $750 बिलियन बहुत बड़ा एक्सपोर्ट होता है। और ये जो चीजें हो रही है, अगर ये रुपये वाली 72 कंट्रियों से हो गई, तो मेरा अंदाजा ये आरजू जी, 2030 तक वी कैन बी इवन लुकिंग टू समवेयर अराउंड 2.5 to 3 ट्रिलियन डॉलर्स। क्योंकि जब आपके पास रुपया होगा तो आप वो रुपया मेरे को ही दोगे ना, वो तो और कोई लेगा नहीं। इंडिया रुपये तो इंडिया में ही लेगा। तो अगर आप मुझसे इंडियन में कुछ लोगे, या लोगे गुड्स या लोगे सर्विस, तो दोनों एक्सपोर्ट होंगे। तो और हमारा जो ऑपरेशन गति शक्ति है जो हम चला रहे हैं अभी हमारा लॉजिस्टिक्स कॉस्ट करीब 11-12% है। तो जर्मनी का लॉजिस्टिक्स कॉस्ट करीब 4% आता है सबसे कम। गति शक्ति जब जो मोदी जी का ब्रेन चाइल्ड है और अश्विनी गौतम जिस पे काम कर रहे हैं, अश्विनी वैष्णव जी सॉरी, ये इसके 155-175 टर्मिनल बनेंगे पूरे कंट्री में, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बनेंगे, ये बनेंगे। तो हमारा लॉजिस्टिक्स कॉस्ट आरजू जी 5 से 6% आएगा, 5, 5.25, 5.5 कुछ ऐसा आएगा। तो मतलब इंडियन बिजनेसेस विल बी वायबल बाय 7 to 8% मोर, 7 से 8% प्रॉफिट और वायबिलिटी हर इंडियन बिजनेस की बढ़ेगी। और एक्सपोर्ट्स को अगर हमें 2-3 ट्रिलियन तक लेना है, तो गति शक्ति एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और ये जो रुपये वाली ट्रेडिंग है, ये बहुत बड़ा बूस्ट है। तो आप इसको एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट देखिए, क्योंकि इट्स नॉट अ स्मॉल डेवलपमेंट एंड दिस इज गोइंग टू हैपन। और ये डिडॉलराइजेशन तो मैं करीब 6-8 महीने से कह रहा हूँ, डिडॉलराइजेशन हैज स्टार्टेड एंड डिडॉलराइजेशन इज एट एडवांस स्टेज नाउ। क्योंकि जीसीसी कंट्रीज, हमारे पास खुद RFTA कर लो, क्योंकि आइडिया क्या है, सऊदीज को अगर तेल बेचना है वो डायरेक्ट नहीं आएंगे, वो जीसीसी के थ्रू आएंगे रुपये में। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और वाकई में आपने ये बात की थी पहले कुछ मंथ्स बैक, आपने कहा था कि ये कुछ होने जा रहा है और रुपीस जो है वो आगे की तरफ आएगी। लेकिन सर राजस्थान से 2 आपके यहाँ के मिसाइल जो मिसफायर किए गए, कहा गया है कि इस तरह से। सर ये क्यों हो रहा है बार-बार? इससे पहले भी हमने देखा था कि एक पाकिस्तान की तरफ आ गया था और एक हंगामा था, और उस वक्त भी यही कहा गया कि गलती से हो गया है। तो ये बार-बार इस किस्म के इंसिडेंट्स क्यों हो रहे हैं? देखिए, ये जो इंसिडेंट हुआ आरजू जी, देखिए पहले एक बात तो वाजे कर दूं, क्लियर कर लूं, पहला भी इंसिडेंट था, ये भी इंसिडेंट था, और ये हमने दोनों क्लियर किया। और जो जिन लोगों का पहले जिसमें गलती थी, उनके नाम भी अब आ गए हैं। तो मतलब ऐसा कुछ नहीं था कि हमने आपकी तरफ मिसाइल चलाई थी, दैट वाज एक्सीडेंट। ये जो मिसाइल है, ये इसमें क्या होता, अगर आप ड्यूरिंग अ प्रैक्टिस, ड्यूरिंग अ ड्रिल, ड्यूरिंग अ जो आर्मी में कई सारी एक्सरसाइजेस होती है, अगर आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर कोई नहीं फॉलो करता, तो ऐसी तरह के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। अब ये जो मिसाइल थी, इनकी रेंज ही 20-25 किलोमीटर थी, तो आपके यहाँ तो पहुंच ही नहीं सकते थे वो। तो 20-25 किलोमीटर की रेंज आपके यहाँ है नहीं। और ये कोई ब्रह्मोस वगैरह नहीं था, ये छोटे मिसाइल से, सरफेस टू एयर मिसाइल थे। इसमें ये जो आर्मी ने देखा गया है, ये तीनों भारत की टेरिटरी में गिरे। दो तो मिल गए, एक भी शायद मिलने वाला है, बट ये तीनों भारत, क्योंकि इनकी रेंज ही इतनी नहीं है कि आपकी तरफ आ सके। बट हाँ, एक जो रिपोर्ट आई है अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से, वो है कि कुछ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसेसेस या प्रोसीजर्स जो होते हैं वो फॉलो नहीं किए गए, जिसके कारण ये इंसिडेंट हुआ। ये इंसिडेंट एक चिंता का विषय है, और इस इंसिडेंट पे कार्रवाई होगी। जो भी लोग दोषी पाए जाएंगे उनको प्रॉपर सजा मिलेगी, प्रॉपर जो मिलिट्री का प्रोसीजर है, जो कोड ऑफ कंडक्ट है, वो होगा। पर मैं एक चीज बता दूं आपको, इट्स अ ह्यूमन एरर, बिकॉज SOPs वर नॉट फॉलोड। और जो रेंज है 20 से 25 किलोमीटर है, तो पाकिस्तान के लिए चिंता का कोई विषय
नहीं सर, मैं आपसे इसलिए नहीं पूछ रही कि पाकिस्तान के लिए कोई प्रॉब्लम है या पाकिस्तान को जो है वो ख्याल करना चाहिए। खैर पाकिस्तान वैसे भी करेगा सर, अब वो अब चलाएं या ना चलाएं, जाहिर है कि जिस तरह की टेंशन बनी रहती है दोनों कंट्रीज में तो दोनों ही अलर्ट रहते हैं। मगर फिर भी सर ये इतने शॉर्ट पीरियड में दोबारा हो जाना और 3 मिसाइल्स हो जाना, मतलब ह्यूमन एरर कह के आप लोग उसको साइड पे तो नहीं कर सकते ना, कुछ ना कुछ आपको। जी देखिए हमने इंसिडेंट को डिनाई नहीं किया है, हमने बोला इंसिडेंट हुआ है और हमने ये भी बोला ह्यूमन एरर है। हमने ये भी बोला SOPs वर नॉट फॉलोड, जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है दैट वर नॉट फॉलोड, जिसके कारण ये ह्यूमन एरर हुआ है। ये एक चिंता का विषय है, इसका अध्ययन करना पड़ेगा, इसके कारणों में जाना पड़ेगा ना हो, क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट चीज है। और बट एक चीज यहाँ मैं वाजे कर दूं, क्लियर कर दूं, यहाँ कोई इरादा, इंटेंशन किसी को नुकसान पहुंचाने का, किसी का कुछ करने का, अनफॉर्चुनेटली अगर आप अपनी मिलिट्री को भी स्टडी करें वहां भी एक्सीडेंट्स होते होंगे, इंसिडेंट्स हो जाते कई बार, मोस्टली ह्यूमन एरर्स होते हैं। तो अब ये एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, इट्स अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट व्हिच हैज हैपेंड, बट वी विल डू इंट्रोस्पेक्टिव ऑफ दिस एंड फाइंड द रीजंस व्हाई इट हैपेंड, और जो भी आगे प्रोसीजर कार्रवाइयां करनी होगी आरजू जी वो हो जाएगी, उसके बारे में निश्चित आप रही, क्योंकि अगर छुपाना होता तब हम ये मानते ही नहीं, तब हमें मानते ही नहीं। सर इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ कहेगी आपके ख्याल से, इंटरनेशनल कम्युनिटी इसके ऊपर कोई बात करेगी? देखिए अगर हम मिलिट्री को स्टडी करें आजू जी, ऐसे इंसिडेंट हर मिलिट्री में होते हैं, ये कोई हमारी मिलिट्री या हमारी आर्मी को लेके कोई यूनिक चीज नहीं हुई है। यहाँ सिर्फ वाजे एक चीज करना है, वो है इंटेंशन। इंटेंशन खराब नहीं है, इंटेंशन आपको हर्ट करने की नहीं है, इंटेंशन आपके मफादात को ठेस पहुंचाने की नहीं है। देयर इज नो इंटेंशन टू हर्ट योर इंटरेस्ट और एनीबॉडीज इंटरेस्ट इन व्हाटसोएवर। You should see it as a mere accident, and by the grace of God everything is well, and we'll ensure that जो आगे चीजें हैं, जो सेफ्टी मेजर्स है, जो SOPs है, उनको और बेहतर किया जाए और सख्त किया जाए। और एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, एज वी हैव एडमिटेड, जैसे हमने भाई बोला कि ये एक ऐसा इंसिडेंट हुआ, इसको एडमिट करने का ही मतलब है अर्जू जी, हमारे दिल में चोर नहीं, हम कुछ छुपाना नहीं चाहते, हम कुछ बताना नहीं, तो इसको दबाया भी जा सकता था। नहीं सर, छुपा कैसे सकते हैं सर? आप अगर 3 मिसाइल मिसफायर हो गए, आप कैसे छुपा सकते हैं? नहीं देखिए मैं बता रहा हूँ, मिसफायर तो हमारी टेरिटरी में ही हुए ना, आपकी टेरिटरी में तो नहीं पहुंचा ना, तब नहीं छुपता। हमारी टेरिटरी में हुए, 20-25 किलोमीटर का रेंज है ये, दे फेल विद इन इंडिया। तो देखिए इंसिडेंट्स होते हैं ऐसे, इसीलिए वी आर वेरी क्लियर, वी आर वेरी ओपन, वी हैव एडमिटेड इट, वी हैव गिवन द रीजंस, वी हैव बीन इन मीडिया ऑन इट। तो इसलिए छुपाने का तो कोई मतलब ही नहीं है, और इसमें कोई मतलब, एंड वी हैव बीन वेरी क्लियर एंड कैटेगोरिक अबाउट इट। अगर आपको पता लग गया तो पूरी दुनिया में 203 कंट्रियां, सबको पता लग गया, कोई इसमें छुपाना वाली बात नहीं है जी। बिल्कुल ठीक सर, आप सही कह रहे हैं, लेकिन मुझे हंसी इसलिए आ रही थी कि मुझे वो राजकुमार जी जो आपके यहाँ बड़े जबरदस्त एक्टर हुआ करते थे पुराने, उनका डायलॉग याद आ रहा था कि चाकू है, तो अगर वो होते तो वो कहते कि ये मिसाइल है, तो उनका वही डायलॉग इधर भी फिट हो सकता था कि ये चल जाए तो खून निकल आता है। तो वही मैंने कहा सर, ख्याल रखना चाहिए, इस तरह की चीजों में बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। थैंक यू सो मच सर कि आपने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर।